मैडम नया प्रोडक्ट है ये, काला खट्टा जिंड का। So I want you to try it and give an honest reaction about what you feel about the taste. So I'm just trying this. Oh, it tastes really good. It's like, I don't know. I think ये कोई तो एक गोली आती थी, कोई चॉकलेट या कोई कैंडी आती थी उसके जैसा। आपको आइस गोली की याद आ रही शायद? बिल्कुल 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 जी। वेरी नाइस एंड आई एम श्योर काफ़ी इफेक्टिव भी रहेगा मेरे गले के लिए।